أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله مولانا العظيم سامعین محترم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول ہوا کرتا تھا کہ ماہ شعبان کے آخری ایام میں خاص طور پر رمضان کے بارے میں لوگوں کو تیار کیا جاتا، ذہنی طور پر بھی اور عملی طور پر بھی، کیونکہ جس قدر خیر و برکت اس ماہ مبارک میں نازل ہوتی ہے، قرآن مجید میں کئی مقامات پر اس کا ذکر بڑے واشگاف انداز میں کیا گیا ہے۔ اس لیے جب کوئی اہم بات ہونے والی ہو، کوئی اہم واقعہ رونما ہونے والا ہو، کوئی اہم موقع آنے والا ہو، تو عقل مند سیانے لوگ اس کے بارے میں پہلے سے ہی تیاریاں شروع کر دیتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی کے معمولات میں بھی یہی دیکھتے ہیں، کسی کی شادی کا، کوئی کسی اچھی تقریب کا اہتمام کرنا ہو، کسی خاص مہمان کی آمد کا سلسلہ ہو، کوئی اہم کام پورا کرنا ہو، تو اس کے لیے پلاننگ، اس کے لیے گھر میں مشورے، اس کے لیے آپس میں ایک دوسرے کو ذکر کرنا، اور مالی طور پر، بدنی طور پر، ذہنی طور پر اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کرنا، یہ ہماری روزمرہ زندگی کے تجربات میں سے ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آنے والے ماہ معظم کی برکتوں اور اس کی عظمتوں کے پیش نظر جناب اصحاب علیہ السلام کو اس بات کے لیے تیار کیا کرتے تھے، تاکہ وہ ماہ مبارک جب آئے تو آدمی اس کا زیادہ بڑا وقت محض سوچ و بچار ہی میں نہ گزار دے، یا زیادہ بڑا وقت غفلت ہی میں نہ گزر جائے اور پتہ چلے کہ جناب آدھا رمضان گزر گیا اور اب تو ختم ہونے والا ہے، اور مجھے وہ بھی کرنا تھا اور یہ بھی کرنا تھا لیکن میں کر نہیں پایا۔ اس لیے ابھی سے اپنے گھر میں اپنے بچوں کو خود بھی اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ وہ ماہ معظم جب آئے تو ہم پھر اس میں کس طرح زیادہ سے زیادہ خیر و برکت سمیٹ سکیں۔ سامعین محترم، سب سے پہلی بات اس ضمن میں جو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت اس پوری کائنات کے مالک اور وارث اور بادشاہ اور فرما روا ہیں، لیکن سب سے بڑی عظمت خود اس کی اپنی ذات کی ہے، اور اسے اپنی ذات کی عظمت بیان کرنا اچھا لگتا ہے، اور جو اس کی عظمتوں کو بیان کرے اسے وہ فرد بھی اچھا لگتا ہے، اور جس گھڑی میں اس کا نام بلند کیا جائے، اس کا ذکر بلند کیا جائے، وہ گھڑیاں اور لمحات بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں معزز ہو جاتے ہیں۔ جس مقام پر اس کا ذکر کیا جائے وہ مقام باعث عزت ہو جاتا ہے۔ جو فرد یہ کام کر رہا ہوتا ہے وہ فرد محترم ٹھہرتا ہے، کیونکہ ساری عزتیں، سارے احترام، ساری محبتیں اسی اللہ کی ذات کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، اسی کے ساتھ منسوب ہیں۔ اس وجہ سے رمضان برکتوں والا مہینہ ہے۔ کیوں برکتوں والا مہینہ ہے؟ کیا رمضان میں جو ہے وہ دن 24 گھنٹے کے بجائے 26 گھنٹے کا ہو جاتا ہے؟ یا رمضان میں اگر گرمی کا موسم ہے تو وہ ٹھنڈ میں بدل جاتا ہے؟
सर्दी का मौसम है तो मुतदिल हो जाता है। जो कायनात का निज़ाम है जिसमें सूरज और चांद के आने जाने का मौसम है, जो उसके औकात हैं, उसमें तो एक लम्हे भर का फ़र्क नहीं आता। फिर आखिर इस महीने को क्यों अजमत अता की गई? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ुद इसका ज़िक्र फरमाते हैं कि इस माह मुअज़्ज़म को अजमतें इस वजह से हासिल हैं कि ये वो माह है जिसमें अल्लाह ने अपने कलाम को ज़मीन पर उतारा था। जिस तरह वो इज़्ज़त वाला है, इसी तरह उसका कलाम भी इज़्ज़त वाला है। और जिस मकाम पर वो कलाम नाजिल हुआ, जिस महीने में नाजिल हुआ, जिस फ़र्द पर नाजिल हुआ, ये तीनों की तीनों जो हस्तियां हैं, मकाम के हवाले से भी और ज़माने के एतबार से भी और हस्ती और शख्सियत के एतबार से भी वो मुअज़्ज़ज़ ठहरती है। और आज की आयतों में इसी बात का ज़िक्र किया गया, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन। रमज़ान का महीना, तुम जानते हो कि रमज़ान का महीना क्या है? अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, ये वो माह है जिसमें क़ुरान मजीद नाजिल किया गया। और क़ुरान अल्लाह का कलाम होने के साथ साथ उसकी अजमतें, उसकी बरकतें, उसकी बुलंदियाँ, वो सब कुछ अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन उस कलाम की एक बहुत बड़ी ख़ूबी ये है कि हुदल लिन्नास, लोगों को रहनुमाई अता करता है, लोगों की ज़हनी उलझनों को दूर करता है, उनके फ़िक्र, उनके ख़यालात, उनके नज़रियात, उनके तसव्वुरात को दुरुस्त करता है। वो अफराद के जो मुख्तलिफ़ किस्म की ग़लत फहमियों में मुब्तला हैं, उलझनों में मुब्तला हैं, ज़हनी तौर पर डिस्टर्ब हैं, क्योंकि मशरिक़ मगरिब से बेशुमार लोग अपने अपने अंदाज़ में उसे अपनी तरफ़ बुलाने की कोशिश कर रहे होते हैं, मीडिया एक तूफ़ान बदतमीज़ी की तरह लोगों को अपनी तरफ खींच रहा है, हज़ारहा ऐसे निज़ाम आ चुके हैं कि जिसमें नौजवान जब पढ़ता है या देखता है तो वो बीच चौराहे में नहीं बल्कि एक ऐसे चौक में खड़ा होता है जिसमें सैकड़ों किस्म के रास्ते निकल रहे हैं और हर तरफ से अट्रैक्शंस ऐसी हैं कि दिल चाहता है कि ये भी ठीक है और वो भी ठीक है और इधर को चले जाओ और उधर को चले जाओ। और बिलाखिर वो परेशान होकर या तो हर चीज़ से बेगाना हो जाता है और या फिर किसी एक रास्ते पर चल पड़ता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस दुनिया की ज़िंदगी में एक और भी निज़ाम बना रखा है जिसकी बुनियाद पर वो अपने बंदों का इम्तिहान लेता है, और वो ये है कि बुराई में जो उसने कशिश और लज्जत रखी है उसके अंदर बहुत तेज़ी और जल्दी वाला अंसर रख दिया गया है। उसकी अट्रैक्शन जो है वो फौरी तौर पर इंसान को अपनी तरफ खींचती है। ये अलग बात है कि वो लज्जत देरपा नहीं होती, वो इंसान को इत्मीनान बख्श लज्जत अता नहीं करती, बल्कि महज कुछ लम्हों के लिए, कुछ देर के लिए वो अपनी तरफ खींचती है। और जब वो शैतान देखता है कि अब ये बंदा उस सिराते मुस्तकीम से हट गया है तो फिर शैतान उसकी परवाह ही नहीं करता, क्योंकि उसका काम बस इतना ही था कि उसे सिराते मुस्तकीम से हटा दिया गया, अल्लाह की और उसके रसूल की राह से हटा दिया गया। अब वो जंगलों में भटकता फिरे, सहराओं में जो है वो तड़पता फिरे, शैतान को इससे कोई गरज नहीं है। जबकि अल्लाह को गरज है, अल्लाह ताला जो है वो एक एक लम्हे में इंसान की फ़िक्र रखता है और वो चाहता है कि उसके बंदे उसी के रास्ते पर चलते रहें और उसके बंदों को किसी भी किस्म की कोई तकलीफ़ ना पहुँचे, इस दुनिया में भी इज़्ज़त की ज़िंदगी बसर करें और जब इस दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म करके आक़िबत संवारने के लिए इस दुनिया में अमल कर चुकें तो मेरे पास जब आएँ तो फिर वो नेमतें उनका इंतज़ार कर रही हों कि जिन नेमतों के बारे में जो कहा जाए वो कम है, जो सुना जाए वो कम है। ये अल्लाह की मर्ज़ी है, वो चाहता है कि उसके बंदे उसकी रहमतों के हकदार बन जाएं, कामयाब हो जाएं, इज़्ज़तें कमा लें, ये उनकी तमन्ना है, उनकी ख्वाहिश है। सामीन मोहतरम, हमने ये जुमला बारहा सुना, बचपन से आप भी सुन रहे हैं,
کہ اللہ رب العزت اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے. یہ بڑا عام سا جملہ ہے اور یہ جملہ بالکل صحیح اور درست جملہ ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا فرمان ہے, عمر بن خطاب اس کو روایت کرتے ہیں, کہ ایک موقع پر دیکھا گیا کہ ایک عورت پاگلوں کی طرح بھاگ رہی ہے, کبھی دائیں کبھی بائیں, پریشانی کے عالم میں کچھ ہوش نہیں ہے, کیونکہ اس کا بچہ گم ہو چکا تھا. اس بے قراری میں اور اس پریشانی میں اس عورت کو کچھ ہوش نہیں تھا کہ وہ کہاں جا رہی ہے, کیا کر رہی ہے. بس ایک بے کلی ہے کہ جس کی وجہ سے وہ اضطراب کا شکار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بے قراری کو دیکھا اور عمر بن خطاب سے کہنے لگے کہ عمر, تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ عورت اپنے بچے کو جلتی ہوئی آگ میں پھینک دے گی؟ عمر بن خطاب کہتے ہیں, یا رسول اللہ, یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ یہ عورت تو اپنے بچے کے گم ہونے پر اس قدر پریشان ہے اور بے قرار ہے کہ اسے ہوش نہیں ہے. جب اسے بچہ مل جائے تو اپنے ہوش و حواس کے ساتھ کیسے ممکن ہے کہ یہ اپنے بچوں کو آگ کے حوالے کر دے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس قدر محبت اس عورت کو اپنے بچے سے ہے, اللہ کو اپنے بندوں سے اس سے کہیں زیادہ محبت ہے. اللہ کو قطعاً یہ پسند نہیں ہے کہ وہ اپنے بندوں کو جہنم میں ڈال دے, یہ اس کی مرضی نہیں ہے. اسی وجہ سے تو اس نے یہ سارا سلسلہ قائم کر رکھا ہے, انسان کو عقل اور شعور عطا کیا, رسول بھیجے, قرآن بھیجے, آسمانی کتابیں روانہ کر دیں, ہلکے پھلکے انداز میں کسی مشکل میں ڈال کے سمجھا دیا, کسی خوشی میں شریک کر کے سمجھا دیا, دن رات مسلسل اپنی بے انداز نعمتوں کی صورت میں انسان کو اللہ رب العزت یہ باور کرواتا رہتا ہے کہ جناب, مجھ سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی اور نہیں ہو سکتا, مجھ سے زیادہ چاہنے والا کوئی اور نہیں ہو سکتا, میں جتنا تمہارا خیر خواہ ہوں اتنا کوئی اور نہیں ہو سکتا. یہ احساس دلاتا رہتا ہے, ایک ایک ذرہ اس بات کا احساس دلاتا ہے, ہوا کا ایک ایک جھونکا اس بات کی تلقین کرتا ہے, اس کو یاد دلاتا ہے. لیکن وہ جو ایک جملہ ہم نے بارہا سنا اور پڑھا اور بیان کیا کہ جو دم غافل سو دم کافر, انسان انسان کب بنتا ہے؟ انسان بنتا ہے جب وہ شعور کی دنیا میں آتا ہے. جب وہ شعور کی دنیا میں نہیں آتا تو اس سے پہلے وہ محض ایک حیوان ہوتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ حیوان کا کام کیا ہے؟ حیوان کا کام ہے کہ بھوک لگے تو کھا لو, پیاس لگے تو پی لو, گرمی لگے تو سایہ تلاش کر لو, اور نسل کو آگے بڑھانا ہو تو رشتہ قائم کر لو. بس یہی 3-4-5 خواہشات ہیں جو ہر حیوان کے ساتھ اللہ رب العزت نے جوڑ رکھی ہیں. ہم انسانوں سے یہ کہا گیا کہ اگر تم بھی یہی خواہشات پوری کر رہے ہو تو پھر تم میں اور کسی حیوان میں کیا فرق ہے, کیونکہ حیوان بھی یہی کام کر رہا ہے. پھر انسان کس بنیاد پر انسان ٹھہرا؟ اور انسان کے لیے جنت, انسان کے لیے نعمتیں, انسان کے لیے حساب کتاب, آخر یہ سارا پاپڑ بیلنے کی کیا ضرورت تھی؟ اگر حیوان ہی بن کر جینا تھا تو بس پھر حیوان کی طرح دنیا میں آتے, کھاتے پیتے, اپنی بنیادی چند ایک ضرورتیں پوری کرتے, بات ختم ہو جاتی, مر کھپ جاتے. آخر اللہ رب العزت نے تمہیں جو مرتبہ عطا کیا ہے انسان کا, تو انسان کا مرتبہ جو عطا کیا گیا ہے اس کا احساس, اس کا شعور ہونا چاہیے. اس لیے تمام اللہ کے نیک بندے انبیاء کی تعلیم کو سامنے رکھتے ہوئے یہی جملہ کہتے ہیں کہ اسلام کا, قرآن کا, رسول کا ایک ہی مقصد ہے کہ وہ حیوان کو انسان بنانے کے راستے پر انسان کو چلاتے ہیں. اور جو انسان اللہ کی بات کو تسلیم نہیں کرتا, اللہ کے قرآن کو پڑھنے کی اور اس سے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتا, اس کی زندگی کا خلاصہ صرف یہ ہے کہ وہ ایک حیوان کی طرح دنیا میں آیا اور ایک حیوان کی طرح دنیا سے چلا گیا. لیکن چونکہ اللہ رب العزت نے اسے اس کام کے لیے نہیں بنایا تھا, تب اسے سزا بھی ملنی چاہیے, کیونکہ حیوان کو تو صرف حیوان ہی کے لیے بنایا تھا. کسی حیوان کو گوشت مہیا کرنے کے لیے بنایا ہے, کسی حیوان کو
जो भी उसका मकसद है, उसकी ज़िंदगी का काम है, उस काम के लिए उसको बना रखा है। और हर एक हैवान अपना अपना काम सरंजाम दे रहा है, लेकिन इंसान को तो इस काम के लिए नहीं बनाया, इंसान को तो इससे आगे बढ़कर एक दूसरे काम के लिए बनाया है। यही वजह है कि इंसान जब हैवानी ज़िंदगी से निकलकर अगले मरहले में दाखिल होता है तो फिर ये उसकी तरक्की का पहला जीना है। क़ुरान, रमज़ान, नमाज, इबादात, रसूल, सब के सब इंसान को इस सफ़र पे लेके आते हैं कि पहले मरहले में वो इंसान जो है वो हैवान से निकलकर इंसान की सफ़ में आ जाए, उसे शऊर मिल जाए, उसे एहसास मिल जाए, उसे अपनी ज़िंदगी का मकसद पता चल जाए। और ये मकसद उसे क़ुरान मजीद को पढ़ने ही से पता चल सकता है। जब तक खुद नहीं पढ़ेंगे, सिर्फ दूसरों की कही हुई बात पर यकीन कर लेंगे, तो हम और आप अच्छी तरह जानते हैं कि कितने ही लोग हैं जिन्होंने गुमराह कर रखा है इंसानों को। सामिन मोहतरम, आज के दौर का एक और भी बहुत बड़ा वबाल है ये जो दज्जाली दौर जिससे हम गुज़र रहे हैं। दज्जल कहते हैं फरेब को, और हमने ये बात भी कई बार ज़िक्र की कि दज्जाल कहते हैं बहुत बड़े फरेबी को, कि ऐसे अंदाज में फरेब दे कि बंदे को पता ही ना चले। और आज के दज्जाली दौर का एक और बड़ा फितना ये है कि बेशुमार लोग हमारे सोशल मीडिया पर, हमारी मस्जिदों और मेहराबों पर, हमारी तालीम गाहों में, हमारे और जो आम मीडिया के जो ज़राए हैं उसमें ऐसे लोग आ चुके हैं कि जो बज़ाहिर मुसलमानों की जैसी हैत और शक्ल व शबाहत रखते हैं, बज़ाहिर क़ुरान को बयान करते हैं, बज़ाहिर रसूल की ज़िक्र भी और उसका नाम भी लेते हैं, लेकिन उनका किरदार और उनकी बातें ऐसी होती हैं कि जिसको एक आम आदमी भी अगर सुने तो कहे कि ये तो अच्छा इंसान भी नहीं है, मुसलमान बनना तो बहुत दूर की बात है। और फिर एक नौजवान ये कहता है कि अच्छा इस्लाम इसको कहते हैं, ये जो मौलवी साहब इस तरह की उल्टी सीधी फजूल किस्म की बातें इसमें कर रहे हैं सोशल मीडिया में, और ये फलां जो तकरीर फरमा रहे हैं, और ये जो गालियां दे रहा है, बज़ाहिर दाढ़ी भी रखी हुई है, टोपी भी है, और अल्लाह का नाम भी लेता है, और देखो ये काम कर रहा है, तो फौरी तौर पर कहते हैं कि अच्छा इस्लाम इसको कहते हैं। हम ऐसे इस्लाम से आजिज़ आए, हम ऐसे इस्लाम को खैराबाद कहते हैं, हमें नहीं चाहिए ऐसा इस्लाम। आज के दज्जाली दौर का एक बहुत बड़ा फितना ये भी है। और आज की मैं आयत को बुनियाद बनाकर तमाम सुनने वाले और तमाम इसके बाद जो सुनने वाले आएंगे उनसे मैं ये दरख्वास्त करना चाहता हूँ, उनसे मैं इल्तिमास करना चाहता हूँ कि इस्लाम को रिप्रेजेंट कोई मौलवी नहीं करता, इस्लाम की नुमाइंदगी कोई मुफ्ती नहीं करता, इस्लाम की नुमाइंदगी किसी ख़ास शक्ल व शबाहत रखने वाला फ़र्द नहीं करता, इस्लाम की नुमाइंदगी सिर्फ़ एक किताब करती है जिसका नाम है क़ुरान, सिर्फ़ एक किताब करती है जिसका नाम क़ुरान है। कोई बड़े से बड़ा अल्लामा कुछ भी करता और कहता हुआ आपको सुनाई और दिखाई दे, उसकी किसी भी बात पर एक्शन या रिएक्शन का इजहार न करें, ना उसकी किसी गलत बात को सुनकर इस्लाम से अपने आप को अलग करें, और न किसी उसके गलत रवैये को सुनकर कहें कि हम नहीं चाहते ऐसा क़ुरान। वो क़ुरान वो नहीं है, क़ुरान वही है जो अल्लाह का कलाम है, और क़ुरान वही है जो हमारे और आपके घरों में मौजूद है। इसको पढ़ने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक बुनियादी कायदा बता दिया कि लोगों, हमने इस क़ुरान को आसान बना दिया है नसीहत के लिए, हिदायत के लिए, रहनुमाई के लिए, तो क्या है कोई रहनुमाई लेने वाला। और ये जुमला अल्लाह ने एक बार नहीं कहा, कई बार कहा, और ये जुमला उलमा से नहीं कहा, हर एक पढ़ने सुनने वाले से कहा। वलकद यस्सरनल कुरान लिज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, हमने इस कुरान को आसान बना दिया है। जिस अल्लाह ने इस कुरान को आसान बना दिया है तो फिर ईमान का ये भी हिस्सा होना चाहिए कि ये कुरान आसान है, लेकिन आसान किसके लिए है? खोलकर देखने वाले के लिए। जिसने ज़िंदगी भर कुरान को खोलकर ही नहीं देखा
तो फिर वो ऐसे ही मौलवियों के और ऐसे ही मुफ्तियों के हत्ते चढ़ता रहेगा, जो जिसको जो कहता रहेगा उसी के पीछे भागता रहेगा, और जब उसको देखेगा कि अच्छा अभी तो ये साहब बड़ी अच्छी बात कर रहे थे और अभी देखो इसका ये दूसरा चेहरा नज़र आ गया, इसका मतलब है कि झूठ है, ये झूठा है, और झूठे आदमियों को देखकर सच्चे इस्लाम को छोड़ देता है वो। मैं ऐसे नौजवानों को जानता हूँ जो नमाज़ पढ़ते थे लेकिन किसी मौलवी साहब की और किसी मुफ्ती साहब की गलत आदत, गलत बात, किसी गलत इन्फॉर्मेशन की वजह से उसने नमाज़ छोड़ दी, उसने कुरान पढ़ना छोड़ दिया और उसने इस्लाम को भी बिलाखर खैराबाद कहने का रास्ता इख्तियार कर लिया। इसलिए सामीन मोहतरम, कोई फ़र्द इस्लाम की नुमाइंदगी नहीं करता, इस्लाम की नुमाइंदगी कुरान करता है, और कुरान के बाद हर फर्द, आप में से हर फर्द, इस कुरान को मानने वाला हर फर्द, वो एक मुस्लिम जो अपने आप को कह रहा है, ये उसकी ज़ाती ज़िम्मेदारी है, उसकी ज़ाती ज़िम्मेदारी है कि वो इस कुरान मजीद को सीखने की कोशिश करे। बिल्कुल उस तरह जैसे मेरी और आपकी ज़ाती ज़िम्मेदारी है कि भूख लगे तो मुझे खाना तलाश करना है, नहीं मिलेगा तो घर में जाऊंगा, वहाँ से नहीं मिलेगा तो होटल में जाऊंगा, वहाँ से नहीं मिलेगा बाज़ारों में घूमूंगा। मेरी भूख मुझे इस बात पर आमादा कर देगी कि जनाब भूख लगी है तो चलो खाने का बंदोबस्त करो। मैं डॉक्टर हूँ तब, मैं फ़लसफ़ी हूँ तब, प्रोफेसर हूँ तब, इंजीनियर हूँ तब, एक आम आदमी हूँ तब, ये मेरी भूख का मसला है, ये मेरी प्यास का मसला है, इसका इलाज मुझे तलाश करना है, कोई मुझे बताने वाला है या नहीं है मुझे तलाश करना है। क्या इस कुरान मजीद का तर्जमा अरबी में जो कुरान नाजिल हुआ है, क्या इसका तर्जमा उर्दू में, पंजाबी में, सिंधी में, पश्तो में, इंग्लिश में, दुनिया की कौन सी ऐसी ज़बान, आलमी सतह की कौन सी ऐसी ज़बान रह गई है कि जिसमें इस कुरान मजीद को इसकी तर्जमानी ना की जा चुकी हो। और मैंने जो अपनी ज़िंदगी में थोड़ा बहुत 20-25 इस दुनिया के बड़े जय्यद उलमा के तर्जमे पढ़े हैं, मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि सारे तर्जमे सही हैं, सारे के सारे तर्जमे काबिल एतबार हैं, सिवाय चंद जो हज़ारों में कोई एक के जो सिरे से मुस्लिम था ही नहीं, और उसने अगर कोई कादियानी है या कोई और बंदा है कि जिसने कुरान मजीद में अपनी तरफ से कोई बात डाली है, वो लाखों में से कोई एक आध बात। लेकिन अगर आप किसी देवबंदी आलिम का, किसी बरेलवी आलिम का, किसी अहले हदीस आलिम का, और ये भी तकसीमात दर हकीकत हमारी अपनी गलतफहमियों की वजह से पैदा कर दी गई हैं, वगरना अल्लाह ने तो ये तकसीम कर ही नहीं रखी थी। जब कुरान पढ़ा जाएगा तो कुरान बिल्कुल खोल कर बता देगा, और जब कुरान नहीं पढ़ा जाएगा तो फिर वही जो हम आम दुनिया के मामलात में कहते हैं कि नीम हकीमों के पास जाओगे तो अपनी बीमारी को बढ़ाने के सिवा कुछ नहीं कर पाओगे, क्योंकि बीमारी बढ़ती चली जाएगी, और दवा के लिए अपने मरस के लिए टोटके तलाश करने वाले और टोटकों पर अमल करने वाले हम सब जानते हैं कि अक्सर नुकसान उठाते हैं, अक्सर नुकसान उठाते हैं। असल बात है कि कुरान मजीद को ख़ुद पढ़ा जाए, लेकिन जहाँ उलझन महसूस की जाए वहाँ क्या किया जाए, उलझन महसूस की जाए तो फिर किसी एक्सपर्ट से राबता किया जाए, उससे मशवरा किया जाए, और उससे उसकी ज़ाती राय नहीं बल्कि पूछा जाना आप कुरान ही के हवाले से हमें बताएं कि अल्लाह के रसूल और अल्लाह ताला की किताब क्या कहती, उसी के हवाले से हमें बताएं। ये एक दिन की बात नहीं और एक दफ़ा की बात नहीं, सैकड़ों मरतबा और सैकड़ों अयाम में ये बात हो चुकी कि किसी बंदे को ये मसला बताया जाए कि जनाब आप ये करें, तो वह कहते हैं कि जनाब मैं तो हूँ बरेलवी, आप ये बताएं कि ये बरेलवी मसलक के मुताबिक है। कोई कहता है कि जनाब मैं तो हूँ देवबंदी, आप मुझे बताएं कि मेरे मसलक के मुताबिक ये फ़ैसला जो आप कर रहे हैं या जो मसला बता रहे हैं ये उसके मुताबिक है। सामीन मोहतरम, मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ, कुरान को सामने रखते हुए और कुरान की आयात को पढ़ने के बाद ये सवाल करना चाहता हूँ कि देवबंद का मदरसा कब बना था, बरेलवी का मदरसा कब वजूद में आया था, इमाम अबू हनीफा कब दुनिया में तशरीफ़ लाए थे, इमाम मालिक कब तशरीफ़ लाए थे। और मैं अगर ये आपसे पूछना चाहूँ कि सैयदना अली इब्न अबी तालिब वो देवबंदी थे कि बरेलवी थे, सैयदना अबू बकर ख़त्ताब वो शिया थे या सुन्नी थे, सैयदना उमर और अबू बकर सिद्दीक़ और उमर बिन ख़त्ताब
कौन सा बता सकता है कि किस मसलक से ताल्लुक़ रखते थे? ये तो कोई 200 साल पहले की बात है, कोई 300 साल पहले की बात है, कोई 400 साल पहले की बात है, कोई 1000 साल पहले की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें ये कहा है कि तुम इनके पीछे चलो और ये है तुम्हारा इस्लाम कि मैं बरेलवी और मैं देवबंदी हूँ। अल्लाह ताला ने एक ही नाम बताया है और वो नाम ये है कि तुम मुस्लिम हो और ये नाम इस किताब में लिखा गया है। इस किताब में, इस किताब में तलाश करो कि मेरा और आपका नाम क्या है। ये किताब बताएगी कि मेरा और आपका नाम क्या है, मेरा और आपका मसलक क्या है। ये किताब बताएगी कि मेरा और आपका मसलक क्या है। इस गलतफहमी में बहुत सारे अफराद ने अपने आप को मुब्तला किया और बहुत सारे अफराद ने एक दूसरे को इसमें शामिल किया है, जिसकी वजह से गलतफहमियां बढ़ती चली जा रही हैं, बढ़ती चली जा रही हैं। कोई ढंग की बात बताओ, किसी ने जहन में एक ऐसा प्रोग्राम फीड कर दिया है कि जनाब पहले पूछो कि तुम कौन हो। एक साहब से पूछा गया कि आप कौन हैं, तो कहने लगे कि मैं हूँ देवबंदी। मैंने ऐसी मासूमियत से कह दिए कि अच्छा, मैं तो समझा था कि आप मुसलमान हैं। तो हैरान हो गया कि जनाब आप क्या कह रहे हैं। मैंने कहा कि मैंने आपसे पूछा था कि आप कौन हैं, तो आपने तो कहा है कि मैं देवबंदी हूँ या मैं बरेलवी हूँ, जबकि कुरान मजीद कहता है कि तुम मुसलमान हो। क्या हमें ये तारुफ नहीं करवाना चाहिए? ये तारुफ मैं करवा नहीं रहा, ये तारुफ कुरान मजीद करवा रहा है। और यह आने वाला जो रमज़ान का महीना है, मैं सिर्फ आपसे एक ही इल्तमास कर रहा हूँ कि आप ख़ुद इस कुरान मजीद का तर्जमा खोल के देख लीजिए। जिस आलिम पर आपको इत्तिफाक है, उस आलिम का तर्जमा आप खोल के देख लीजिए और एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा अपनी ज़िंदगी में कुरान मजीद को अलिफ लाम से लेकर और वन्नास तक एक दफ़ा तर्जमा पढ़ लीजिए। सिर्फ जैसे अखबार पढ़ते हैं, जैसे कोई नावल पढ़ते हैं, जैसे किसी का वाक़या पढ़ते हैं, जैसे किसी का सफ़रनामा पढ़ते हैं, जैसे किसी की आप बीती पढ़ते हैं, सिर्फ उस तरह पढ़ लीजिए। मुझे पूरा यकीन है कि रमज़ान के अंदर या रमज़ान के बाद जिस रोज़ आपका तर्जमा कुरान पूरा होगा, आपके जहन में पैदा होने वाली बेशुमार किस्म की गलतफहमियां दूर हो जाएंगी, सैकड़ों सवालात के जवाब खुद बखुद मिल जाएंगे। फिर अगर कोई उलझन बाकी रही तो अल्लाह ताला की ज़मीन पर इल्म वाले मौजूद हैं, रोशनी फैलाने वाले मौजूद हैं। कुरान को अपने सामने गवाह बनाइए, अल्लाह से दुआ कीजिए कि एहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह मैं तेरे रास्ते को तलाश करना चाहता हूँ, मेरी रहनुमाई करके तेरा रास्ता कौन सा है। क्या वो अल्लाह जो मेरी और आपकी बख्शिश चाहता है, वो मुझे और आपको रास्ता नहीं बताएगा? यकीनन बताएगा, बशर्ते कि उससे पूछा तो जाए। इसलिए सामीन मोहतरम, कोशिश करनी है कि माह मुबारक जो आ रहा है, इस माह मुबारक की पहली ही रात इरादा कर लीजिए अपने बच्चों के साथ कि हमने कुरान मजीद को पढ़ना है। जिसको पढ़ना नहीं आता, वो फिर भी अल्लाह ताला के यहाँ उज़्र पेश नहीं कर सकता, उसे फिर सुनना है। तर्जमा कुरान पढ़ा हुआ, रिकॉर्ड किया हुआ मौजूद है। कोई टेप रिकॉर्डर, कोई भी रेडियो, कोई भी टेलीविज़न, कोई भी कंप्यूटर खोल के देख लीजिए। अब दुनिया में कोई बंदा उज़्र पेश नहीं कर सकता कि जनाब मुझे तो पढ़ना लिखना नहीं आता। सुनना तो सभी को आता है ना, इसलिए जो पढ़ नहीं सकता वो सुन ले। और क्या ही अच्छा हो अगर घर में ये बात तय कर ली जाए कि हमने आधा घंटा घर के सारे अफराद मिलकर कुरान मजीद का एक रुकू, दो रुकू, आधा पारा सुना करेंगे तर्जमे के साथ। और जिस रोज़ ये कुरान पूरा होगा, हम एक जश्न मनाएंगे अल्लाह ताला की इस नेमत पर कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें अपनी किताब की तालीमात से आगाह कर दिया है। और वो जश्न दर हकीकत आपकी ईद का दिन होगा, दुनिया और आखरत में कामयाबी की ज़मानत का दिन होगा। ये अल्लाह ताला का वादा है कि जो भी उसके रास्ते पर चलने के लिए मेहनत करता है, अल्लाह उसको रास्ता ज़रूर दिखाता है। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे और आप तमाम हजरात को भी कि आने वाला माह मुबारक हमारे लिए वाकई माह मुबारक बन जाए। और मुबारक तब बनेगा कि जब हम अल्लाह के कलाम को ख़ुद पढ़कर इसकी तालीमात हासिल करने की कोशिश करेंगे। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम।